गुड इवनिंग टू यू गाइस, बाय गुड इवनिंग टू एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग, बाय गुड इवनिंग टू यू गाइस, बाय गुड इवनिंग टू एवरीवन। प्लीज डू लेट मी नो एम आई ऑडिबल एंड विजिबल टू यू गाइस, आपको मेरी ऑडियो वीडियो जो है वो क्लियर है, एक बार जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए, एंड देन वी विल बी हेडिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट, और उसके बाद जाकर हम आगे बढ़ेंगे और हमारी जो चर्चा है वी विल बी हैविंग डिस्कशन ओवर दैट। स्वेता, वेरी गुड इवनिंग टू यू, वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग, वेरी गुड इवनिंग टू यू गाइस, वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन। स्वेता, आपको आवाज आ रही है मेरी? क्या मैं आपको बिल्कुल स्पष्ट सुनाई दिखाई दे रहा हूँ? आपको आवाज और वीडियो दोनों चीजें क्लियर है? ओके okay. ठीक है, ओके। अंजलि, वेरी गुड इवनिंग टू यू एज वेल, वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन, सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। सो बाय द डे वी विल बी हैविंग डिस्कशन ओवर दिस, दैट इज सोर्सेस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एज वेल एज प्रीएम्बल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। रीमा मोबीना, वेरी गुड इवनिंग टू यू गाइस, वेरी गुड इवनिंग टू एवरीवन। By this month, we had started the making of Indian Constitution. When I had started delivering the sessions, for the very first, what we had looked after the making of Indian Constitution. We had started with this making of Indian Constitution. And when we were having discussion over the making of Indian Constitution, what we had looked after, we are done with the composition of the Constituent Assembly. Composition of Constituent Assembly. We are done with this. That is Silky, a very good evening to you. Very good evening to every single student. Sabhi ko namaskar, sabhi ko good evening. We are done with the composition of the Constituent Assembly, the very first. Then we had looked after the working of the Constituent Assembly as well. In the second session, we had discussed the working of Constituent Assembly. In the next and the last session, which we had discussed by day before yesterday or previous to this session, we had discussed about the committees of the Constituent Assembly. Exactly. The committees of the Constituent Assembly. And along with the committees of the Constituent Assembly, what I'm done with, we are done with the enactment as well as the enactment and enforcement of Indian Constitution. हमने enactment complete कर लिया था, हमने enforcement जो है Indian Constitution का previous sessions में इनको complete कर लिया था. It becomes essential if we want to generate a very good kind of understanding of Indian Constitution, then what becomes essential to know about the sources of Indian Constitution. तो बेहद जरूरी है कि sources of Indian Constitution जो है उन्हें जाना जा सके, उन्हें समझा जा सके. So we will be having discussion over the sources of Indian Constitution, and then I will be starting the preamble of the Indian Constitution, because sources and the preamble, both topics are too important when it comes to the 69th BPSC. जब आप 69th BPSC की बात करते हैं, prelims की बात करते हैं, तो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से दोनों ही टॉपिक जो है वह बेहद इंपॉर्टेंट है. आई एम वेटिंग फॉर फ्यू मोर मिनट्स सो दैट वंस ऑल सच पीपल, दोज हु वांट टू लुक आफ्टर दीज द सोर्सेस एज वेल एज द प्रीएम्बल, वंस दे आर गोइंग टू बी हियर, आई वुड बी स्टार्टिंग. टिल दैट पीरियड वी कैन हैव डिस्कशन ओवर इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म, इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म. एंड व्हेन इट कम्स टू द इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म, what we need to look after, we need to understand that this platform provides two kinds of classes. The very first is special sessions, which are free to everyone. Access of these classes available to everyone. You just need to download the application. You just need to download the application. So download the application and access to the special sessions. Special sessions are too important in context of the PEST, in context of the MCQs. But what we need to understand, these are limited, these are occasional.
स्पेशल सेशंस जो हैं वो लिमिटेड मैनर में डिलीवर करे जाते हैं, वो ओकेजनल मैनर में डिलीवर करे जाते हैं. एंड द सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्लासेस दैट इज फुलर्स क्लासेस. तो जब आपके पास एक सब्सक्रिप्शन होता है तो उस सब्सक्रिप्शन के माध्यम से आप सभी प्लस क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं, और एक सब्सक्रिप्शन के माध्यम से जो प्लस क्लासेस हैं, जो प्लस के एडवांटेज हैं, उन सभी को आप एक्सेस कर सकते हैं, उनको एंजॉय कर सकते हैं. ऐसे कौन से एडवांटेज होते हैं? सो लेट्स हैव लुक आफ्टर द प्लस फीचर्स. वन सब्सक्रिप्शन एंड लॉट्स ऑफ फीचर्स यू गाइस कैन गो थ्रू, यू कैन एंजॉय, यू कैन लर्न लाइव फ्रॉम द कम्फर्ट ऑफ योर होम. दैट मीन्स आप अपने किसी भी समय पर किसी भी जगह से क्या कर सकते हैं, सेशंस का हिस्सा हो सकते हैं. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द कोर्सेज. वन सब्सक्रिप्शन एंड अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द कोर्सेज. टॉप एडुकेटर्स ऑफ इंडिया ऑन द वन प्लेटफॉर्म. एग्जॉस्टिव कवरेज ऑफ द सिलेबस. कंप्लीट एग्जाम प्रिपरेशन. रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस. लाइव टेस्ट सीरीज. आंसर राइटिंग सेशंस. स्टडी मटेरियल इन द पीडीएफ फॉर्मेट्स. मेंटरशिप एज वेल एज द गाइडेंस. दीज आर द थिंग्स विच आर अवेलेबल वंस you will be having the subscription. You can go through all these provisions. जब आपके पास एक subscription होगा तो आप इन सभी provisions को क्या, इन सभी features को क्या कर सकते हैं, enjoy कर सकते हैं. इसी series में मैं आगे बढ़ रहा हूँ. कुछ batches हैं जिनके बारे में जानना बेहद आवश्यक हो जाता है. जैसे अगर आप English medium के student हैं, specifically अगर आप English medium के student हैं, तो आपके लिए एक batch start किया गया था 29th मार्च से. एक batch आपका start किया गया था 6th अप्रैल से. तो अगर आप ये 29 मार्च वाले बैच में या 6 अप्रैल वाले बैच में हमारे साथ कनेक्ट करते हैं, आप निश्चित तौर पर क्या कर सकते हैं, आप अपनी इंग्लिश मीडियम में एक अच्छे कंटेंट को तैयार कर सकते हैं, अच्छे एडुकेटर्स के साथ आप चीजों को कंप्लीट कर सकते हैं. सो आई वुड सजेस्ट टू ऑल द इंग्लिश मीडियम पीपल्स, दोज हु आर कनेक्टिंग हियर, टू एनरोल योरसेल्फ टू दिस पर्टिकुलर बैच व्हिच वाज स्टार्टेड बाय 29th ऑफ मार्च और व्हिच वाज स्टार्टेड बाय 6th ऑफ अप्रैल. व्हेन यू विल बी कनेक्टिंग टू दीज बैचेस, you can generate a very good kind of understanding of the subject. You will be able to clear your examination with the help of the top educators which are delivering the sessions there. Very good evening to you, Junaid. Very good evening to every single student. Sabhi ko namaskar. Sabhi ko good evening. यह मेरे बारे में है. ऐसे छात्राएं जो मुझसे चिरपरिचित नहीं हैं, those who are connecting here for the very first time on the YT sessions, not having any idea. You can visit out the profile of mine over in Academy. It's Kuldeep Dubey. Do visit the profile. Gargi, very good evening to you. It's Kudeep Dubey. Do visit the profile. You can connect to the spatial sessions with me. You can connect to the bi-weekly sessions of mine. At the same time, you can also start connecting to the plus sessions, because I do deliver the plus sessions of Indian Polity for 69th PPSC aspirant. I'm conducting the sessions by Monday, Wednesday, Friday, as well as Sunday. On these alternative days, I used to deliver the sessions. Heading forward to the next step. This is going to be something very interesting as well as the important KD-496. You guys can ask your near ones, dear ones, loved ones to use this. Once anybody would be using this raffle code, he or she would be allotted almost that particular discount which will be available at the platform by the period of time. So directly coming to the sources of the Indian Constitution, I'm directly Bharatiya Samvidhan ke jo sources hain, Bharatiya Samvidhan ke sources ki aur aa raha hu. Behad important sources ho jate hain jo aapko janna zaruri hai. कि जब हम सोर्सेस की बात कर रहे हैं तो सोर्सेस से सवाल पूछा जाता है. और वैसे भी आपको एक पॉइंट समझना होगा, व्हेन इट कम्स टू द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इट इज हैविंग अ पॉपुलर क्रिटिसिज्म ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. और ये पॉपुलर क्रिटिसिज्म ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है क्या? तो पॉपुलर क्रिटिसिज्म ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, आप में से कोई मुझे कमेंट करके बताना चाहता है कि भारतीय संविधान का पॉपुलर क्रिटिसिज्म जो है वह क्या है? हम सोर्सेज के कंटेक्स्ट में मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ कि सोर्सेज के कंटेक्स्ट में पॉपुलर क्रिटिसिज्म जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का वह क्या है? निश्चित तौर पर मुझे पूरी उम्मीद है कि आप में से कई सारे छात्र छात्राओं के पास आंसर है कि सर इसे पॉपुलरली बैग ऑफ बोरोइंग कहा जाता है. इसे क्या कहा जाता है? तो इसे पॉपुलरली बैग ऑफ बोरोइंग कहा जाता है. और बैग ऑफ बोरोइंग का मतलब है कि यह मांगे का भत्ता है. हमने अधिकांशतर फीचर्स जो हैं वो क्या करे हैं, हमने अधिकांशतर फीचर्स जो हैं वो दूसरी कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन से उनका आइडिया लिया हुआ है. लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू जी से जब यह सवाल पूछा गया, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी से यह सवाल पूछा गया कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन तो मांगे का बस एक मांगे का भत्ता है, इट इज बैग ऑफ बोरोइंग, पंडित जवाहरलाल नेहरू कंप्लीटली डिनाइड दिस फैक्ट. He had started the largest source of Indian Constitution. तो उन्होंने कहा कि भारतीय संविधान का largest source of Indian Constitution, largest source of Indian Constitution.
ये क्या है बोले सर, लार्जेस्ट सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो है इंडियन, वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है। तो आपको यह याद रखना होगा कि अगर आपसे पूछा जाता है, अगर आपसे कोई कहता है कि बताइए द लार्जेस्ट सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, सो यू शुड बी थॉरली क्लियर विद दिस, दैट इज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, द सिंगल लार्जेस्ट सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अकॉर्डिंग टू द पंडित जवाहरलाल नेहरू। सो लेट्स हैव अ लुक ओवर द सोर्सेस, द आइडिया ऑफ व्हिच वी हैड टेकन अप फ्रॉम द अदर कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन। एग्जैक्टली द सिल्की हैड स्टार्टेड कि सर बोरोड फ्रॉम मोर देन 60 कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन। सिल्की ने कहा कि सर हमारे देश का जो संविधान बनाया गया वो हमारे देश के जो फ्रेमर्स थे जब वो ये संविधान बना रहे थे तो फ्रेमर्स ने 60 कंट्रियों के कॉन्स्टिट्यूशन को विजिट किया था, 60 कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन को इन्होंने विजिट किया था। एग्जैक्टली और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 क्या है बोले सर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 एक तरीके का ब्लू प्रिंट है। क्या है बोले सर, एक तरीके का ब्लू प्रिंट है। अधिकांशतर चीजें हमने यहां से ली हैं बोले सर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 से ली हैं, बट एट द सेम टाइम वी हैव टू बी थोरली क्लियर दैट द फ्रेमर्स ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैड विजिटेड आउट द 60 कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन। लेट्स हैव लुक ओवर दोज प्रोविजंस व्हिच बिकम्स टू इंपॉर्टेंट इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ द 69th बीपीएससी। अब हम उन पॉइंट्स को देख लेते हैं, उन प्रोविजंस को देख लेते हैं जो 69th बीपीएससी के पर्सपेक्टिव से, 70th बीपीएससी के पर्सपेक्टिव से और 71st बीपीएससी के पर्सपेक्टिव से बेहद इंपॉर्टेंट हैं। आपसे सवाल बन सकता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, दैट मीन्स सर हमने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से क्या फीचर्स लिए हैं। तो याद रखिए आज का हमारा जो टॉपिक है जिसे हम प्रियम्बल के नाम से जानते हैं, वी विल बी हैविंग डिस्कशन ओवर द प्रियम्बल इन द अपकमिंग पीरियड ऑफ टाइम ओनली बाय दिस क्लास ओनली। Idea of the preamble into Indian Constitution. This idea had been taken from the United States of America. Am I very clear to every single student? Those who are connecting here, please do let me know. क्या मैं आपको स्पष्ट हूँ कि हमारे देश में जो प्रस्तावना है, हमारे देश के संविधान की जो प्रस्तावना है, वह प्रस्तावना हमने कहाँ से ली है? तो वह प्रस्तावना हमने सिर्फ अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से ली है। उसका आइडिया जो है हमने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। हमारे मौलिक अधिकार का आइडिया जो है, फंडामेंटल राइट्स का आइडिया जो है, वह हमने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट, द आइडिया ऑफ द फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट वी हैड टेकन अप फ्रॉम द सो कॉल्ड दिस दैट इज अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन। दैट्स वेरी गुड सिल्की मोबिना, दैट्स रियली वेरी गुड। आइडिया ऑफ द जुडिशियल रिव्यू, अगर आपको याद है तो अभी आपके बीपीएससी का पेपर था और बीपीएससी के मेंस में पेपर सेकेंड में आपसे सवाल पूछा गया था। किस पर सवाल पूछा गया था बोले सर, हमसे सवाल पूछा गया था जुडिशियल रिव्यू को लेकर। 8 नंबर में क्वेश्चन आया था, उम्मीद है आपको याद होगा। There was a question in this BPSC mains, the 68th BPSC mains over this, that is the judicial review. 8 नंबर में सवाल पूछा गया था। You should be thoroughly clear that the idea of the judicial review we had taken up from the American Constitution. And you guys are going to let me know this time that President as the Supreme Commander of the Armed Forces had been started under which article? जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए जो भी छात्र छात्राएं यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं कि हमने हमारे भारतीय संविधान में ये जो एक पॉइंट लिखा है कि राष्ट्रपति जो है हमारी आर्म्ड फोर्सेस के सुप्रीम कमांडर हैं, या किस आर्टिकल में लिखा हुआ है। आई एम लुकिंग आफ्टर द आंसर फ्रॉम यू गाइज। मैं इंतजार कर रहा हूँ कि आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि राष्ट्रपति सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस है, हमने कहाँ से लिया है, मतलब सॉरी हमने किस आर्टिकल में इसे मेंशन किया है। एग्जैक्टली बिल्कुल, आपको अगर याद है तो हम आज ही प्लस की क्लासेस पर चर्चा कर रहे थे। हम कहां चर्चा कर रहे थे, हम प्लस की क्लासेस पर चर्चा कर रहे थे। बोले सर आर्टिकल नंबर 53 में क्लॉज नंबर 2 जो है, क्लॉज नंबर 2 में हमने क्या किया हुआ है, बोले सर क्लॉज नंबर 2 में हमने यही प्रोविजन देखा था। बिल्कुल बिल्कुल सिल्की, बिल्कुल मुबीना, दैट्स रियली वेरी गुड। एग्जैक्टली और फिर उसके बाद जाकर इक्वल प्रोटेक्शन अंडर लॉ। तो बोले सर इक्वल प्रोटेक्शन अंडर लॉ ये हमने कहां से लिया है, बोले सर इसका आइडिया भी जो है हमने हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। क्या आप मुझे बताना चाहते हैं कि इम्पीचमेंट भारतीय संविधान में, राष्ट्रपति का जो इम्पीचमेंट है वो किस आर्टिकल में दिया गया है? इम्पीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट इज स्टार्टेड अंडर विच आर्टिकल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन? जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए। बिकॉज क्यों ये सवाल आपसे पूछा जा रहा है, क्योंकि इम्पीचमेंट का जो कॉन्सेप्ट है राष्ट्रपति का, वह भी हमने कहां से लिया है, तो वह भी हमने अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से ही लिया है, यह आपको याद रखना होगा।
हमने राष्ट्रपति का महाभियोग जो है, तो राष्ट्रपति महाभियोग का प्रोविजन जो है वो कहाँ एग्जैक्टली बोले सर, आर्टिकल 61 का हिस्सा है। बिल्कुल मोबिना, बिल्कुल सही था, आर्टिकल 61 का हिस्सा है। जुनेद गाजी, दैट्स वेरी गुड। सिल्की मधु, दैट्स वेरी गुड। 61 का हिस्सा है, एग्जैक्टली। कहां से लिया है बोले सर, हमने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से लिया है। रीमा, वेरी गुड। कमिंग टू द कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया बोले सर, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द पावर्स बिटवीन द सेंट्रल गवर्नमेंट एंड द स्टेट गवर्नमेंट, रेजिडुअल पावर्स रिटेन्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। बेसिकली फेडरल स्ट्रक्चर इन टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ये जो हमारा फेडरल स्ट्रक्चर है, तो फेडरल स्ट्रक्चर का आइडिया हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया था, GOVT ऑफ 1935। लेकिन फेडरल स्कीम, तो हमने फेडरल स्कीम का आइडिया कहां से लिया बोले सर, फेडरल स्कीम का आइडिया जो है वह हमने आपके कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। सर कैसी फेडरल स्कीम? सर फेडरल पावर्स आर, दैट मींस द पावर्स आर शेयर्ड बिटवीन द पॉलिटिकल यूनिट्स आर, बट द मोर पावर इज वेस्टेड इनटू द सेंट्रल गवर्नमेंट। मोर पावर इज वेस्टेड इन सेंट्रल गवर्नमेंट, तो दिस आइडिया ऑफ मोर पावर वेस्टिंग इनटू द सेंट्रल गवर्नमेंट, दिस वी हैड टेकन अप फ्रॉम कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन। एम आई वेरी क्लियर टू एवरी सिंगल स्टूडेंट? रेजिडुअल पावर्स रिटेन्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, देखो रेजिडुअल पावर्स जो है वो किसमें है बोले सेंट्रल गवर्नमेंट में। तो ये पॉइंट आपको याद रखना होगा, आपसे सवाल पूछा जाता है। और जब हम ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं कि हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लिया है बोले सर, बहुत स्पष्ट है, हम अभी जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को पढ़ते हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में बाइकैमरल लेजिस्लेचर एट द सेंटर का इंट्रोडक्शन है, बाइकैमरल लेजिस्लेचर एट द सेंटर का इंट्रोडक्शन है। तो सर ये आइडिया हमने कहां से लिया है कि हमारे भारत में क्या होगा बोले सर, हमारे भारत में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी। सो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आइडिया वी हैड टेकन अप फ्रॉम द ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन। आइडिया ऑफ सिंगल सिटीजनशिप, सर हमारे भारतीय संविधान का आर्टिकल 5-11 जो है, जिसमें आर्टिकल 9 जो है, जब हम उसका एसेंस देखने जाते हैं तो उसमें हमें सिंगल सिटीजनशिप का एसेंस नजर आता है। हमने कहां से आइडिया लिया है? हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से आइडिया लिया। आइडिया ऑफ रूल ऑफ लॉ कहां से बोले सर, रूल ऑफ लॉ का आइडिया हमने जो है वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया। रिट्स जो होती हैं, मिस्टी आपको आवाज आ रही होगी मेरी, आपने मुझसे एक दिन अभी सवाल पूछा हुआ था कि सर रिट्स वाला जो कॉन्सेप्ट है हम कहां पढ़ेंगे। रिट्स वाला कॉन्सेप्ट जो है हम, मैंने उस दिन आपसे कहा कि हम जब हाई कोर्ट पढ़ रहे होंगे 226 जब हम पढ़ेंगे, तो उस समय में हम क्या पढ़ेंगे, रिट्स वाला कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। या जब हम आर्टिकल 139 पढ़ रहे होंगे तब जाकर हम रिट्स का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। आज आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है यहां से रिट्स को थोड़ा सा समझने की। हमारे भारतीय संविधान में कितने प्रकार की रिट्स बताई गई हैं बोले सर, भारतीय संविधान में 5 types ऑफ रिट्स के बारे में बताया गया, 5 प्रकार के रिटन ऑर्डर के बारे में बताया गया। पहला कौन सा है बोले सर, एक हैबियस कॉर्पस हमें नजर आता हैबियस कॉर्पस। सेकेंड बोले सर मैंडमस, प्रोहिबिशन रिट, सर्ट्यूडरी रिट, और साथ ही साथ कौन सा रिट नजर आ रहा है बोले सर, क्वे वारंटो रिट नजर आ रहा है। कौन सा रिट नजर आ रहा है बोले, क्वे वारंटो रिट नजर आ रहा है। एग्जैक्टली 5 प्रकार की रिट्स बताई गई। और जब हम हैबियस कॉर्पस का लिटरल मीनिंग देखने जाते हैं, तो हैबियस कॉर्पस का लिटरल मीनिंग क्या नजर आता है बोले सर, टू हैव द बॉडी। हैबियस कॉर्पस का लिटरल मीनिंग क्या है बोले सर, टू हैव द बॉडी। जब हम मैंडमस का लिटरल मीनिंग देखने जाते हैं तो बोले क्या है बोले सर, टू ऑर्डर। जब हम आपके प्रोहिबिशन रिट का लिटरल मीनिंग देखने जाते हैं क्या है बोले सर, टू फॉरबिड। जब हम सर्टिवरी रिट का मतलब देखने जाते हैं तो क्या नजर आ रहा है, टू सर्टिफाई। और जब हम क्वे वारंटो रिट का मतलब देखने जा रहे हैं तो क्वे वारंटो में क्या नजर आ रहा है बोले सर, बाय व्हाट अथॉरिटी, बाय व्हाट अथॉरिटी। तो ये 5 प्रकार की रिट्स का आइडिया हमारे भारतीय संविधान में हमने कहां से लिया है बोले सर, 5 प्रकार की रिट्स का आइडिया हमने हमारे भारतीय संविधान में ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। हमने पोस्ट ऑफ स्पीकर एंड हिज पावर कहां से ली है बोले सर, हमने पोस्ट ऑफ स्पीकर एंड हिज पावर जो है उसका आइडिया भी ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। कमिंग टू द नेक्स्ट वन, दैट इज आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन। आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया है बोले सर, डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ द स्टेट पॉलिसी। तो ये जो DPSP है जो हमने Part No. 4 में पढ़ा हुआ था, Article 36 से 51 में पढ़ा हुआ है, इसका आइडिया हमने कहां से लिया है बोले सर, इसका आइडिया भी हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। हमारे राज्यसभा में 12 मेंबर्स का जो नॉमिनेशन होता है, तो नॉमिनेशन ऑफ द मेंबर्स टू द राज्यसभा, इसका आइडिया हमने कहां से लिया है, दैट देयर शुड बी सम नॉमिनेटेड मेंबर्स इनटू द राज्यसभा। दिस आइडिया वी हैड टेकन अप फ्रॉम द आयरलैंड कॉन्स्टिट्यूशन।
मेथड ऑफ इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, वो जो कल हम रात में, कल जो हमारा सेशन था एक पॉलिटी का परसों, जिसमें हमने मैनर ऑफ इलेक्शन पढ़ा हुआ था, जल्दी से मुझे कमेंट कर दीजिए किस आर्टिकल में पढ़ा था मैनर ऑफ इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, मैनर ऑफ इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, दैट्स वेरी गुड, वो सर आर्टिकल नंबर 55 में पढ़ा था। तो ये आर्टिकल 55 कहां से? बोले सर इसका आइडिया हमने कहां से लिया? बोले इसका भी आइडिया जो है वो हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया। ये आपको याद रखना होगा, कहां से लिया? बोले आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया। बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आपको याद होगा कि हम राष्ट्रपति के इलेक्शन को पढ़ रहे थे, और राष्ट्रपति के इलेक्शन के कंटेक्स्ट में जब हम आर्टिकल 55 तो डिस्कस कर रहे थे, वो आर्टिकल 55 पढ़ते हुए हमने क्या डिस्कस किया? बोले सर हमने 54 को भी डिस्कस किया था, 55 को भी डिस्कस किया था। और 55 में हमने क्या पढ़ा था? बोले सर हमने 55 में पढ़ा था प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। 55 में हमने क्या देखा था? बोले प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन देखा हुआ था। और 55 में हमने क्या देखा था? बोले सर 55 में हमने सिंगल ट्रांसफरेबल वोट देखा हुआ था। और 55 में हमने क्या देखा था? तो बोले सर 55 में राष्ट्रपति के चुनाव में हमने देखा हुआ था कि यह चुनाव जो है वह सीक्रेट बैलेट पेपर के माध्यम से होता है। किसके माध्यम से होता है? बोले सीक्रेट बैलेट पेपर। तो ये जो पूरा प्रोसेस है, जो पूरा प्रोसीजर है राष्ट्रपति को चुनने का, हमने कहां से लिया है? बोले सर हमने आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। एम आई वेरी क्लियर टू एवरी सिंगल स्टूडेंट दोज हु आर कनेक्टिंग हियर? प्लीज डू लेट मी नो सो दैट आई कैन हेड फॉरवर्ड टू द 13 अदर सो कॉल्ड दिस दैट इज द आइडियाज व्हिच वी हैव टेकन अप फ्रॉम अदर कंट्रीज, ताकि हम कुछ दूसरे एग्जैक्टली फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन। तो आज हम प्रियम्बल पढ़ने वाले हैं, आज हम प्रियम्बल पढ़ने वाले हैं। प्रियम्बल में हमारा शब्द नजर आता है रिपब्लिक का, प्रियम्बल में हमें लिबर्टी नजर आता है, प्रियम्बल में हमें इक्वलिटी नजर आता है, प्रियम्बल में हमें फ्रेटर्निटी नजर आता है। ये हमारा आपका जो रिपब्लिक है, आइडिया ऑफ रिपब्लिक, आइडिया ऑफ लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ये हमने किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है? तो हमने फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया है? बोले सर ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से फ्रीडम ऑफ ट्रेड एंड कमर्स विद इन the country and any state, that means part number 13 of the Indian constitution. तो part 13 के जो provisions हैं वो हमने किस country के constitution से inspired होकर हमारे constitution में रखे हैं? बोले Australian country के constitution से inspired होकर। concurrent list का idea कहाँ से लिया गया? बोले सर concurrent list का idea Australian constitution से लिया गया। joint sitting का idea कहाँ से लिया गया? बोले joint sitting का idea जो है वो है आपके Australian constitution से लिया गया। जब आप USSR कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द फॉर्मर सोवियत यूनियन की बात करते हैं, सर फंडामेंटल ड्यूटीज जो हैं अंडर आर्टिकल 51 ए हमने कहां से ली हैं? बोले सर ये हमने यूएसएसआर से ली हैं। प्लानिंग कमीशन का आइडिया हमने कहां से लिया है? बोले सर प्लानिंग कमीशन भारतीय संविधान में, एग्जैक्टली इवन हमने लैंग्वेज ऑफ प्रियम्बल, बिल्कुल लैंग्वेज ऑफ प्रियम्बल ये भी हमने यहां से लिया, बिल्कुल सिल्की, दैट्स वेरी गुड। और उसके बाद जाकर हमें क्या नजर आ रहा है? बोले कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका से हमने क्या लिया? बोले सर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका से हमने प्रोसीजर फॉर द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लिया है, कि हमारे भारतीय संविधान का अमेंडमेंट जो होगा वह कैसे होगा। अगर हम भारतीय संविधान को अमेंड करना चाहें तो वह कैसे होगा? मैं चाहता हूं कि आप मुझे कमेंट करके बताएं, आज वर्तमान में कितने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, हाउ मेनी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आर देयर इन टू द कंट्री, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं 238, तो ये 238 मेंबर्स जो हैं ओवरऑल 250 हैं। 238 कैसे हैं? बोले सर 238 के लिए इलेक्शन होने वाला है। क्या होने वाला है? 238 के लिए इलेक्शन होने वाला है। तो ये जो इलेक्शन का मेथड है, इलेक्शन ऑफ राज्यसभा मेंबर्स, ये भी कहां से लिया है? तो ये भी हमने साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। और मोमिना जी ने कहा कि सर 106 संवैधानिक संशोधन हमें नजर आ रहे। मैं चाहता हूं आप मुझे कमेंट करके बताएं। पुलिस जुनैद ने कहा कि 105 संवैधानिक संशोधन 105 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, यू शुड बी थॉरली क्लियर विद, आपके दिमाग में स्पष्ट होना चाहिए 105 संवैधानिक संशोधन। एग्जैक्टली बिल्कुल जुनैद, सिल्की, मधु, दैट्स वेरी गुड। हेडिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट, आगे बढ़ रहा हूं, ध्यान से देखने सुनने समझने का प्रयास करिएगा। लेट्स टॉक ओवर द जर्मनी। जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन से, बीमर कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या लिया है? देन फ्रॉम द बीमर कॉन्स्टिट्यूशन वी हैव टेकन अप द इमरजेंसी आइडिया, दैट ड्यूरिंग इमरजेंसी, ड्यूरिंग इमरजेंसी, इट्स कंप्लीटली फाइन मोबिना, ड्यूरिंग इमरजेंसी देयर विल बी व्हाट, देयर विल बी द सस्पेंशन,
सस्पेंशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स. सो सस्पेंशन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स आइडिया वी हैड टेकन अप फ्रॉम बीमर कॉन्स्टिट्यूशन. सो यू शुड बी थोरोली क्लियर विद द बीमर कॉन्स्टिट्यूशन, यू शुड बी थोरोली क्लियर विद द जर्मनी कॉन्स्टिट्यूशन. This becomes too important when it comes to the examination, specifically PCS level, at the PCS level. जब हम PCS level की बात करते हैं तो PCS level पर ये जो sources हैं, they plays a vital role. एक vital role play किया जाता है. Constitution of Japan, what we had taken up the from the Constitution of Japan, we had taken up the procedure established by law, idea of the procedure established by law. The government of India at 1935, the single largest source. First and foremost point, which every single individual, those who are connecting here, you should be thoroughly clear with, single largest source of Indian Constitution. Single largest source of Indian Constitution, that is Government of India at 1935. What we had taken up from here? We had taken up the idea of the federal structure. We had taken up the idea of the federal structure. That means into the Indian Constitution, subjects will be classified. Subjects are classified in the union list. Subject classified into the list, that is a state list. Subject classified into the concurrent list. This idea we had taken up from which country's constitution, this idea we had taken up from not country's constitution, but at the same time, the government of India at 1935. Emergency provisions we had taken up, so 352 national emergency, 356 are President rule, 360, financial emergency. Idea of the emergency or the emergency provisions we had taken up from Government of India at 1935. Public Service Commission, Federal Public Service Commission, that means UPSC we have taken up from the Government of India at 1935. State Public Service Commission, the idea of State Public Service Commission we had taken up from Government of India at 1935. JSPSC, that means idea of Joint State Public Service Commission, we had taken up from Government of India at 1935. Office of the Governor, we had taken up from this, that is Government of India at 1935. Judiciary, we had taken up, idea of the judiciary, we had taken up from the so-called this, that is Government of India at 1935. I hope you guys are having idea that by the Government of India at 1935, there was a provision for the establishment of Federal Court of India. And when the Federal Court of India was established, it was having a this that is so-called original jurisdiction. At the same time, it was having the appellate jurisdiction as well. And by the day, we do follow the same. आज भी हम क्या follow करते हैं? आज भी हम यही process follow कर रहे हैं. जब हम हमारे Supreme Court की बात करते हैं, sir हमारा Supreme Court क्या लेकर चल रहा है? बोले हमारे Supreme Court में sir ये सारी चीजें जो हैं वो हमें नजर आती हैं. सुप्रीम कोर्ट में हमें अपीलियट जुरिस्डिक्शन नजर आता है, सुप्रीम कोर्ट में हमें ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन नजर आता है, सुप्रीम कोर्ट में हमें सर आपका सो कॉल्ड एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन नजर आता है. एट द सेम टाइम एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एट 1935. So am I very clear to all of you guys that Government of India Act 1935 is what the single largest source of Indian Constitution? Please do let me know this. Am I very clear to everyone? And a popular critic, popular criticism, Indian Constitution is called as bag of borrowing. Please do let me know both these points are understood to every single student so that I can head forward to the next one and we can have discussion over the preamble. ताकि अब हम हमारे second point पर चर्चा कर सकें जो है हमारा preamble, जो हमारा क्या है वो preamble है, ये हमें समझना है. तो अगर जो भी छात्र छात्राएं हमारे साथ यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं और आपके पास अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन नहीं है, अगर आप मेरे साथ लाइव क्लासेस का हिस्सा होना चाहते हैं और मुझ जैसे सभी एडुकेटर्स के साथ लाइव क्लासेस का हिस्सा होना चाहते हैं, अनअकैडमी का बीपीएससी का सब्सक्रिप्शन परचेज कर लीजिए और मेरा राफी कोड के D496 का इस्तेमाल करिए. इंग्लिश मीडियम का ऑथेंटिक कंटेंट अवेलेबल है, इंग्लिश मीडियम में डिलीवरेंस अवेलेबल है. Right now, heading forward to the preamble and you can hear me out over the preamble. आप मुझे preamble पर सुन सकते हैं. कुछ primary points हैं जो मैं चाहता हूं कि मेरे हर student के दिमाग में बहुत clear होने चाहिए. कुछ primary points जो मैं चाहता हूं कि बिल्कुल स्पष्ट होने चाहिए. Primary points. किसके context में बोली सर? Primary points in context of this, that is the preamble. प्रियम्बल के कंटेक्स्ट में ऐसे कौन से प्राइमरी पॉइंट्स हैं जो मैं आप सबसे चाहता हूं? बिकॉज़ इन पर क्या पूछा जा सकता है? बोले सर प्रोबेबल क्वेश्चन, प्रोबेबल क्वेश्चन, यहां निश्चित तौर पर इन पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है सर.
इन पर निश्चित तौर पर यह सवाल पूछा जा सकता है। आपको सबसे पहला पॉइंट याद रखना होगा, क्या याद रखना होगा, व्हेन इट कम्स टू द प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन दिस इज ऑल्सो रेफर्ड एज द आइडेंटिटी कार्ड ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इसे हम किस नाम से कंसिडर करते हैं, तो इसे हम आइडेंटिटी कार्ड ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी कंसिडर करते हैं। दिस इज ऑल्सो हैविंग एनदर एब्रीविएशन एनदर नेम दैट इज समरी ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो इसे हम समरी ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी कंसिडर करते हैं। मैं चाहता हूँ ये दोनों पॉइंट आपके दिमाग में स्पष्ट होने चाहिए। हेडिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट स्टेप, आगे बढ़ रहा हूं। अब प्रियम्बल आपकी स्क्रीन पर होगी। प्लीज मेक श्योर कि आप प्रियम्बल को बहुत ध्यान से सुन सकें, समझ सकें, जान सकें। एक बार मुझे जल्दी बता दीजिए, अभी तक हमने जो सारे पॉइंट्स को डिस्कस किया है, क्या वो सारे पॉइंट्स आपको स्पष्ट हैं? सो दैट वी कैन हैव डिस्कशन ओवर द प्रियम्बल, ताकि अब हम हमारी अगली चर्चा जो प्रियम्बल पर बेस्ड है हम उसको लेकर आगे बढ़ सकें। उट अभी हमें यहां से क्या चीजें रिफ्लेक्ट हो रही है, तो इनको समझने का प्रयास करिएगा, क्या क्या चीजें समझ आ रही है। तो जब हम प्रियम्बल को देखने का प्रयास कर रहे हैं, तो प्रियम्बल में हमें जो चीजें नजर आ रही हैं, देखो क्या नजर आ रहा है, बोले सर वी द पीपल ऑफ इंडिया। And when it comes to the we, the people of India, you just need to focus on certain words. मैं जिन words को mark करने जा रहा हूँ, उन words को ना ध्यान से देखने, सुनने, समझने का प्रयास करेगा। We the people of India. This is the source of power. This is the source of power. ये हमारी Indian Constitution में क्या है, बोले सर source of power है। यहाँ से क्या आती है, बोले सर यहाँ से power आती है। हमें हम भारतीयों से power नजर आती है। Having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic, बोले देखो भारत का स्टेटस बताया गया। भारत का क्या स्टेटस बताया गया, तो बोले भारत इंडिया जो है, इंडिया का स्टेटस बताया गया है कि हम भारत को कैसा बनाना चाहते हैं। तो बोले सर इंडिया का स्टेटस जो है वो 26 जनवरी को अगर हम देखें, 26 जनवरी 1950 को अगर हम देखें, तो इसमें हमें सिर्फ सोवरियन नजर आता था कि हम क्या करना चाहते हैं, बोले सर हम सोवरियन बनाना चाहते हैं। हमें सर डेमोक्रेटिक नजर आता था, हमें क्या नजर आता था, बोले डेमोक्रेटिक नजर आता था। एट द सेम टाइम हमें रिपब्लिक नजर आता था। लेकिन अब अगर जाकर हम चर्चा करें, कब की चर्चा करें, बोले सर अब अगर हम चर्चा करें आपके 8% अगर हम बात करें, तो 8% हमें इसका स्टेटस कैसा नजर आ रहा है, बोले सर 8% इसमें सोशलिस्ट भी नजर आ रहा है और सेक्युलर भी नजर आ रहा है। तो सीधा सा सवाल है कि सर इसमें जो ये अमेंडमेंट हुआ है, इसमें ये जो अमेंडमेंट हुआ है, ये अमेंडमेंट कौन सा है, बोले सर ये वाला जो अमेंडमेंट है वो है 42वां अमेंडमेंट है, 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है 1976। एम आई वेरी क्लियर टू ऑल द पर्संस दैट बाय 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है 1976 द वर्ड सोशलिस्ट सेक्युलर वर्ड इंसर्टेड इनटू द प्रीएम्बल। प्रियम्बल में क्या किया गया है, बोले सर सोशलिस्ट सेक्युलर, ये वाली जो शब्द, दो शब्द यहाँ है, इनको जोड़ा गया है, और एक ये वाला शब्द जो है इंटीग्रिटी, बोले सर इसको जोड़ा गया है। ये पॉइंट आपको समझना है। कौन सा संवैधानिक संशोधन था, बोले 42वां संवैधानिक संशोधन था। अब मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए कि ये जो हमारी प्रियम्बल में रिपब्लिक का आइडिया है, आइडिया ऑफ रिपब्लिक इनटू प्रियम्बल, आइडिया ऑफ रिपब्लिक, प्लीज डू लेट मी नो, आइडिया ऑफ रिपब्लिक वी हैव टेकन अप फ्रॉम व्हिच कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन, हमने किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से भारतीय संविधान में रिपब्लिक का आइडिया लिया, अभी तो जस्ट मैंने आपको बताया था। आई एम लुकिंग आफ्टर द कमेंट फ्रॉम यू गाइस। एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, दैट्स वेरी गुड। बोले सर हमने फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से क्या किया हुआ है, बोले सर हमने फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से या फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशन से क्या किया हुआ है, बोले सर फ्रेंच या फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशन से हमने रिपब्लिक का आइडिया जो है वह हमारे भारतीय प्रियम्बल में प्रस्तावना में रखा है। ये आपको समझना है। अब उसके बाद जाकर फिर क्या है, बोले सर फिर देखिए हमें सर ऑब्जेक्टिव्स नजर आ रहे हैं, क्या नजर आ रहे हैं, बोले सर अब हमें जाकर ना इसके ऑब्जेक्टिव्स नजर आ रहे हैं। कैसे ऑब्जेक्टिव्स नजर आ रहे हैं, तो बोले देखिए सर ये जो है ना ये ऑब्जेक्टिव्स नजर आ रहे हैं हमें। ऑब्जेक्टिव्स क्या है, तो बोले सर जब हम ऑब्जेक्टिव्स देखने जा रहे हैं, तो ऑब्जेक्टिव्स में हमें नजर आया कि हम भारतीयों के लिए क्या ऑब्जेक्टिव लेकर चल रहे हैं, बोले सर जस्टिस का, कि हम क्या करना चाहते हैं, बोले सर एंड टू सिक्योर टू ऑल सिटीजन्स द जस्टिस, हम सभी भारतीयों को जस्टिस सिक्योर करना चाहते हैं, हम सभी भारतीयों को लिबर्टी सिक्योर करना चाहते हैं, इक्वलिटी सिक्योर करना चाहते हैं, फ्रेटर्निटी सिक्योर करना चाहते हैं। देयर माइट देयर देयर मे बी अ पॉसिबल क्वेश्चन,
इन दी अपकमिंग 69th बीपीएससी, 69th बीपीएससी में एक पॉसिबल क्वेश्चन हो सकता है बच्चा, और पॉसिबल क्वेश्चन क्या हो सकता है कि बताइए जस्टिस जो है वो किन ग्राउंड्स पर नहीं दिया गया है, जस्टिस किस ग्राउंड पर नहीं दिया गया है इंडियन प्रियम्बल में, एंड यू शुड बी थोरोली क्लियर कि जो जस्टिस दिया गया है वो सोशल ग्राउंड पर, इकोनॉमिकल ग्राउंड पर और पॉलिटिकल ग्राउंड पर दिया गया है, तब जाकर आप ऑप्ट कर पाएंगे कि किस ग्राउंड पर नहीं दिया गया है। तो सामान्यतः जो ऑप्शन नजर आता है वो सामान्यतः रिलीजियस ग्राउंड नजर आता है, कौन सा नजर आता है, रिलीजियस ग्राउंड। एम आई वेरी क्लियर टू एवरी सिंगल स्टूडेंट, प्लीज टू लेट मी नो। सौम्या कुमारी जी, वेरी गुड इवनिंग टू यू, वेरी गुड इवनिंग टू एवरी सिंगल स्टूडेंट, सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए क्या मैं आपको स्पष्ट हूं कि अगर आपसे पूछा जाए जस्टिस किस ग्राउंड पर नहीं दिया गया तो आप सही आंसर का चुनाव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। ठीक है, ओके। अब उसके बाद जाकर लिबर्टी, बोले सर पांच प्रकार की लिबर्टी की बात करी गई, लिबर्टी ऑफ थॉट्स, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन, लिबर्टी ऑफ बिलीफ, लिबर्टी ऑफ फेथ एज वेल एज द वर्स है, पांच प्रकार की सर। जस्टिस तीन ग्राउंड पर, लिबर्टी जो है, लिबर्टी कितने ग्राउंड पर बोले सर, लिबर्टी जो है वह पांच ग्राउंड पर। इक्वलिटी की बात करी गई, बोले किसका बोले सर, इक्वलिटी ऑफ स्टेटस एंड ऑफ अपॉर्चुनिटी एंड टू प्रमोट देम अमंग ऑल, बोले सर इक्वलिटी की बात करी जा रही है कि स्टेटस की इक्वलिटी दी जाएगी, अपॉर्चुनिटीज की इक्वलिटी दी जाएगी और इस इक्वलिटी को प्रमोट किया जाएगा। Do you want to let me know कि ये जो हमने लिबर्टी का इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट लिया है, ये जो हमने आइडियल्स लिए हैं लिबर्टी इक्वलिटी फ्रैटर्निटी के, ये हमने लिबर्टी इक्वलिटी फ्रैटर्निटी के आइडियल्स कहां से लिए हैं, किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने हमारी भारतीय प्रस्तावना में रखे। मैं इंतजार कर रहा हूं आपके कमेंट का कि आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हमने लिबर्टी इक्वलिटी फ्रैटर्निटी का जो कॉन्सेप्ट है किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। बोले सर लिबर्टी इक्वलिटी फ्रेटर्निटी का जो कॉन्सेप्ट है यह भी हमने फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। दैट्स वेरी गुड मोबिना, एग्जैक्टली विद्याधर जी, बिल्कुल कहां से लिया है, बोले फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। मैं चाहता हूं आप मुझे कमेंट करके बताएं कि हमने आइडिया ऑफ जस्टिस कहां से लिया है, ये जो जस्टिस का आइडिया है, ये जस्टिस का आइडिया हमने कहां से लिया। बिल्कुल जुनैद, सिल्की, सोईता, बिल्कुल हमने फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। मैं चाह रहा हूं कि आप मुझे कमेंट करके बताएं कि हमने जस्टिस का आइडिया कहां से लिया, हमने हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जस्टिस का आइडिया कहां से लिया, प्रियम्बल में जस्टिस का आइडिया कहां से लिया। मैं इंतजार करो, बिल्कुल बिल्कुल, दैट्स वेरी गुड, ओके। बोले सर रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या किया हुआ है, बोले सर रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से, बिल्कुल वेरी गुड बेटा, कहां से लिया गया, बोले सर रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से, रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से, एग्जैक्टली बोले रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से। सिल्की, निशांत, मधु, बेटा यूएसए से नहीं लिया है, सिल्की ने कमेंट करके कहा है कि सर रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। यू गाइस कैन पुट फॉरवर्ड हैंड्स टुगेदर कि हमने ये जो का जस्टिस का आइडिया लिया है वो कहां से लिया है, बोले सर रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से। यू कैन पुट फॉरवर्ड हैंड्स टुगेदर फॉर द सिल्की, जल्दी से एक बार सिल्की का अप्रिशिएशन जल्दी से। आई वुड रिक्वेस्ट टू ऑल द पर्संस दोज हु आर कनेक्टिंग हियर टू पुट फॉरवर्ड हैंड्स टुगेदर फॉर द सिल्की दैट सी हैड स्टार्टेड द करेक्ट आंसर। अभी तो बताया था आपको, थोड़ी देर पहले तो हमने चर्चा करी थी कि हमने कहां से लिया है, बोले सर हमने जस्टिस का आइडिया जो है वो प्लानिंग का आइडिया जो है वह रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। दैट्स वेरी गुड। अब उसके बाद जाकर आखिरी वाला जब हम पैराग्राफ पढ़ने जा रहे हैं तो इस आखिरी वाले पैराग्राफ में क्या नजर आ रहा है, बोले सर इन आर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दिस 26th डे ऑफ नवंबर 1949, ये जो 26 नवंबर 1949 का दिन है, देखो आपकी प्रियम्बल अपने आप से कह रही है सबसे इंपॉर्टेंट। हाँ बेटा वो भी लिया है, वो भी लिया है, बिल्कुल मोबीना वो भी लिया हुआ है। ठीक है, अब आपको पॉइंट क्या समझना है, बोले सर 26 नवंबर 1949 को हम क्या कर रहे हैं, बोले सर 26 नवंबर 1949 से, माफ कीजिएगा एक बार देखो भाई ये कहां पर है हमारा, ये हमने यहां से जस्टिस का आइडिया, साथ ही साथ हमने फंडामेंटल ड्यूटीज का आइडिया, प्लानिंग कमीशन का आइडिया कहां से लिया हुआ है, तो इसे हमने आपके सो कॉल्ड रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। अब मैं वापस आ रहा हूं, ध्यान से सुनने समझने का प्रयास करिएगा।
ये जो 26 नवंबर 1949 है इसके बारे में प्रियम्बल अपने आप से कह रहा है क्या? प्रियम्बल अपने आप से कह रहा है कि यह जो दिन है वो है क्या है? बोले सर 26 नवंबर 1949 अडॉप्शन डे है, हमने इस दिन हमारे भारतीय संविधान को अडॉप्ट किया। 26 नवंबर 1949 क्या है? बोले सर इनेक्टमेंट डे है, क्यों? क्योंकि हमने इस दिन हमारे संविधान को इनेक्ट कर दिया। 26 नवंबर 1949 क्या है? बोले सर 26 नवंबर 1949 को हमने है कॉन्स्टिट्यूशन किसको दे दिया? बोले सर हमने अपने आप को दे दिया। किसको दे दिया? बोले हमने अपने आप को दे दिया। ये पॉइंट आपको समझना है। सो दिस इज गोइंग टू बी द वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपसे कोई पूछता है व्हाट इज प्रियम्बल, यू शुड बी थॉरली क्लियर। आपके दिमाग में होना चाहिए, क्या क्लियर होना चाहिए? बोले प्रियम्बल क्या है? बोले सर इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट एंड डॉक्यूमेंट। तो क्या है? बोले सर इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है किसका? बोले डॉक्यूमेंट का। अब डॉक्यूमेंट क्या होने जा रहा है? बोले सर डॉक्यूमेंट दैट मींस हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं। डॉक्यूमेंट दैट मींस कॉन्स्टिट्यूशन। तो अगर कोई आपसे सवाल पूछता है व्हाट यू डू अंडरस्टैंड फ्रॉम द प्रस्तावना, आप प्रस्तावना से क्या समझते हैं, आप प्रियम्बल से क्या समझते हैं, आपका आंसर होना चाहिए सर यह इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है। यह क्या है? बोले सर इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है। और क्या करता है? बोले सर इट एक्सप्लेन्स द डॉक्यूमेंट्स फिलॉसफी एंड द ऑब्जेक्टिव्स। प्लीज डू लेट मी नो एम आई वेरी क्लियर टू एवरी सिंगल स्टूडेंट दोज हुआ कनेक्टिंग है कि यह प्रस्तावना जो इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है आपके संविधान का, वह संविधान की फिलॉसफी को और साथ ही साथ संविधान के ऑब्जेक्टिव्स को बताती है। क्या आपको स्पष्ट है या नहीं? जल्दी से मुझे एक बार कमेंट कर दीजिए। ओके दैट्स वेरी गुड। इन अ कॉन्स्टिट्यूशन इट प्रेजेंट्स द इंटेंशंस ऑफ इट फ्रेमर्स। जब हम भारतीय संविधान को और भारतीय संविधान की प्रस्तावना को देखने जाते हैं तो हमें नजर आता है कि यह भारतीय संविधान का संविधान प्रस्तावना क्या कर रही है। बोले सर हमारे फ्रेमर्स जो है उनकी इंटेंशंस को रिफ्लेक्ट कर रही है कि हम कैसा संविधान बनाना चाहते थे। एग्जैक्टली मिरर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। बिल्कुल रीमा जी, यह क्या है? बोले मिरर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। क्यों मिरर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है? समरी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। क्यों मिरर और समरी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है? बिकॉज सर यह हमारे जो फ्रेमर्स थे उनकी इंटेंशंस को दिखाना चाहती थी कि हमारा भारतीय संविधान कैसा बनाया, क्यों बनाया। कोर वैल्यूज को एक्सप्लेन करता है, प्रिंसिपल ऑफ नेशन को एक्सप्लेन करता है। और अगर कोई आपसे पूछे बेसिकली आइडिया ऑफ द फॉलोइंग थिंग्स और द ऑब्जेक्ट्स फ्रॉम द प्रियम्बल, बोले किन चीजों का आइडिया लगाया जा सकता है, किन चीजों के बारे में हमें प्रियम्बल पढ़ने के बाद आइडिया नजर आता है, बोले सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन दैट इज बी द पीपल ऑफ इंडिया, वी द पीपल। नेचर ऑफ स्टेट बोले 5 प्रकार का है, कौन सा? बोले सर सोवरियन है, सोशलिस्ट है, सेक्युलर है, डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है। ये हमें हमारी कंट्री का क्या नजर आ रहा है? बोले सर ये हमें हमारी कंट्री का सो कॉल्ड सोर्स नजर आ रहा है, सॉरी नेचर नजर आ रहा है। स्टेटमेंट ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स क्या नजर आ रहे हैं? बोले सर स्टेटमेंट ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स में हमें जस्टिस नजर आ रहा था, हमें लिबर्टी नजर आ रहा था, हमें इक्वलिटी नजर आ रहा था, हमें फ्रेटर्निटी नजर आ रहा था। एम आई वेरी क्लियर टू ऑल द पर्सन विद दिस? प्लीज डू लेट मी नो। जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए, क्या मैं आपको स्पष्ट हूँ कि स्टेटमेंट ऑफ इट्स ऑब्जेक्टिव्स में क्या है? बोले सर स्टेटमेंट ऑफ इट्स ऑब्जेक्टिव में ये आपका जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी। और इसी प्रियम्बल को पढ़ने के बाद हमें क्या नजर आया? बोले सर इसी प्रियम्बल को पढ़ने के बाद हमें डेट ऑफ इट्स अडॉप्शन नजर आया, दैट इज 26 नवंबर 1949। तो अगर कोई आगे आपसे कभी पूछे व्हेन द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड एंड फ्रॉम वेयर वी कैन हैव दिस आइडिया, देन बी वेरी क्लियर दैट द Constitution was adopted by 26th of November 1949 and we can take out the idea or we can understand it or we can prove it from the this that is the preamble itself. तो इसे हम कहां से प्रूव कर सकते हैं? तो इसे हम प्रियम्बल से प्रूव कर सकते हैं। कुछ आपको समरी के तौर पर पॉइंट्स जो है वो याद रखने होंगे। सर इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन की फिलोसफी को और उसकी कोर वैल्यूज को क्या करता है? बोले एक्सप्लेन करता है। 5 चीजों 4 चीजों का आइडिया नजर आता है, सोर्स का आइडिया नजर आता है, नेचर का आइडिया नजर आता है, स्टेटमेंट ऑफ इट्स ऑब्जेक्टिव का आइडिया नजर आता है, डेट ऑफ इट्स अडॉप्शन का आइडिया नजर आता है। अब अगर हम इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को समझने का प्रयास करें, लेट्स हैव अ लुक ओवर द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अगर हम सॉरी प्रियम्बल अगर हम इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को देखने का प्रयास करें, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ प्रियम्बल, तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ प्रियम्बल में क्या है? बोले सर एमपीपीएससी वालों को बड़ा पसंद है ये। एमपीपीएससी जो है ना उस एग्जाम में पिछले साल भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, इस साल भी क्वेश्चन पूछा गया था, किस पर? बोले ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पर, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पर। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन
उद्देश्य, उद्देशिका जो है हमारे संविधान की। सर ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के कंटेक्स्ट में हमें क्या याद रखना होगा, फर्स्ट सेशन, फिफ्थ मीटिंग, 13th of December 1946, 13th of December 1946 presented by, put forwarded by Pandit Jawaharlal Nehru, which was unanimously adopted by the members of the Constituent Assembly by 22nd of January 1947, जो 22 जनवरी 1947 में क्या कर लिया गया, बोले सर आपके फ्रेमर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो थे, वो जो आपके मेंबर्स थे, उन्होंने इसे एक मत में, एक आवाज में क्या कर लिया, अपना लिया, और फिर जाकर ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के हिसाब से उन्होंने काम करना स्टार्ट किया। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन क्या था सर, बोले सर डायरेक्शन था, directions given to framers of Indian Constitution, framers of Indian Constitution, भारतीय संविधान बनाने वाले जो फ्रेमर्स थे उनको दिशा निर्देशन दिया गया था किसके माध्यम से, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के माध्यम से, और यही आगे जाकर ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन क्या बना, बोले सर दिस ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन लेटर ऑन बिकेम प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, यही आगे जाकर क्या बना, बोले सर प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। एम आई वेरी क्लियर टू ऑल द पर्सन, दोज हु आर कनेक्टिंग हियर, जो भी छात्र छात्र हैं आप यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं, क्या आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ द प्रियम्बल जो है वो स्पष्ट है, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए, ये आपको जल्दी से मुझे बताना होगा। फिर हमारा अगला सवाल जो है, वह अगला सवाल है, अगला क्वेश्चन जो है, जो एमपी आपके बीपीएससी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, वो यह है, क्या प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता था, क्या प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है, किया जा सकता है, और अगर किया जा सकता है तो वह, अगर किया जा सकता है तो वह अभी तक कितने बार किया गया है, तो आपका आंसर होना चाहिए हां सर प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है पहला, और अभी तक सिर्फ एक बार ही प्रस्तावना को क्या किया गया है, संशोधन किया गया है प्रस्तावना में। तो बोले सर एक बार किया गया है तो कौन से वाले संवैधानिक संशोधन से किया गया है, ये वाला सवाल बन जाता है। तो फिर आपको याद रखना होगा 42वें संवैधानिक संशोधन 1976 के माध्यम से संवैधानिक प्रस्तावना में क्या किया गया है, बोले सर संशोधन किया गया है। अब बोले सर अगर 42वें संवैधानिक संशोधन से आपकी प्रस्तावना में संशोधन किया गया है तो ऐसा क्या था जो जोड़ा गया, 42वां संवैधानिक संशोधन 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 जब इसे अमेंड किया गया प्रियम्बल को, तो प्रियम्बल में क्या अमेंड हुआ, बोले टर्म सोशलिस्ट टर्म सेक्युलर, टर्म इंटीग्रिटी वर एडेड टू द प्रियम्बल बाय 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। बिल्कुल नरेंद्र जी, सोशलिस्ट और सेक्युलर को कहां जोड़ा गया, बोले सर इसे सोवरियन और डेमोक्रेटिक के बीच में जोड़ा गया। यूनिटी ऑफ नेशन को क्या कर दिया गया, बोले सर यूनिटी ऑफ नेशन को यूनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ द नेशन कर दिया गया। एम आई वेरी क्लियर टू एवरी सिंगल स्टूडेंट, दोज हु आर कनेक्टिंग हियर प्लीज टू लेट मी नो, प्रियम्बल एट और सो फार अमेंडेड वंस, प्रियम्बल को अभी तक क्या किया गया है, सिर्फ एक बार ही अमेंड किया गया है, वंस अमेंडेड, प्लीज टू लेट मी नो, एम आई वेरी क्लियर, सिर्फ एक ही बार अमेंड किया गया, ये आपके दिमाग में स्पष्ट होना चाहिए। कुछ प्रियम्बल के बारे में आपको पॉइंट्स याद रखने होंगे कि क्या कैसा कॉन्सेप्ट है, कुछ पॉइंट्स टू रिमेम्बर। बोले सर कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी, इक्वलिटी एंड फ्रैटर्निटी फ्रेंच रिवॉल्यूशन, देखो फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। आइडिया ऑफ जस्टिस ऑन द सोशल ग्राउंड, इकोनॉमिकल ग्राउंड, पॉलिटिकल ग्राउंड, देखो बेटा मोबिना सोवियत यूनियन से, रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। नाना भाई फाल्की वाला, एनी फाल्की वाला बेहद इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं भारतीय जुडिशरी के इतिहास में। इन्होंने क्या कहा, तो इन पर सवाल पूछ ले जाते हैं कि इन्होंने प्रस्तावना को कैसे कंसिडर किया, तो इन्होंने प्रस्तावना को आइडेंटिटी कार्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से कंसिडर किया। सर अलादी स्वामी, अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर, he said preamble to our constitution expresses what we had thought or dreamed so long,
सर अलादी कृष्णस्वामी अय्यर कह रहे हैं कि क्या बोले सर प्रियम्बल क्या है, बोले सर प्रियम्बल हमने जो हमारे भारतीय संविधान को लेकर इतने लंबे समय से हम सोचते हुए चले आ रहे थे उसको एक्सप्रेस कर रही हमारी भावना है, इंटेंशंस है। बोले क्या इंटेंशंस ऑफ द फ्रेमर्स, ये बेसिकली क्या कहना चाहते थे, इंटेंशंस ऑफ द फ्रेमर्स कैन बी अंडरस्टूड इन कंटेक्स्ट ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फ्रॉम द प्रियम्बल, ये सर अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर कहना चाहते थे। के एम मुंशी ने क्या कहा, तो के एम मुंशी ने प्रियम्बल के कंटेक्स्ट में कहा प्रियम्बल इज द हॉरोस्कोप ऑफ आर सोवरियन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। ये हॉरोस्कोप है, ये क्या है बोले सर, ये आपका सोकॉल्ड राशिफल है। और सर अर्नेस्ट वार्कर ने प्रियम्बल को क्या कहा, की नोट टू द कॉन्स्टिट्यूशन। और किस किताब में अर्नेस्ट वार्कर ने कहा, प्रिंसिपल ऑफ सोशल एंड द पॉलिटिकल थ्योरी, एम आई वेरी क्लियर टू एवरी सिंगल स्टूडेंट, यू गाइस कैन लेट मी नो, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए। तो इसी प्रकार से सब्जेक्ट की एक बेहद शानदार, सब्जेक्ट की एक बेहद शानदार अंडरस्टैंडिंग को जनरेट करने के लिए, अंडरस्टैंडिंग को जनरेट करने के लिए मेरी प्रोफाइल को विजिट करें, अन अकेडमी पर मेरी क्लासेस रेगुलरली कंडक्ट करी जाती हैं, मैं रेगुलरली वहां सेशंस कंडक्ट कर रहा हूँ। अन अकेडमी का एप्लीकेशन आपके पास होना चाहिए, अन अकेडमी का सब्सक्रिप्शन आपके पास होना चाहिए, इस राफेल कोड का इस्तेमाल करें, KD496। आइडेंटिटी कार्ड ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब है भारतीय संविधान का एक आइडेंटिटी कार्ड है। रीमा एनी फाल्की वाला जी ने कहा है, नाना भाई फाल्की वाला भारतीय जुडिशरी में एक बेहद शानदार व्यक्ति रहे हैं, एक एडवोकेट रहे हैं, लीजेंडा स्टॉलवार्ट दिग्गज व्यक्ति, इन्होंने कहा था। तो यह मेरा राफेल कोड है KD496। आप अपने दोस्तों को, अपने लव्ड वंस को, नियर वंस को, डियर वंस को बता सकते हैं, ऐसे लोग जिनके पास सब्सक्रिप्शन नहीं है आप भी इस राफेल कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको वो सभी अलाउंस, वो सभी बेनिफिट्स जो उस पार्टिकुलर समय में प्लेटफॉर्म पर चल रहे होंगे अलोकेट कर दिए जाएंगे। और साथ ही साथ मैं आपको एक बेहद शानदार ऑफर के बारे में बता देता हूं, एक बेहद शानदार ऑफर के बारे में बता देता हूं, एक बेहद शानदार ऑफर यह है कि अगर आप क्या करते हैं, जिनके पास अनअकैडमी स्टोर, जिनके पास अनअकैडमी स्टोर से जिन्होंने बैच को परचेज किया हुआ है, अगर अभी वह अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने जाते हैं तो कई सारे बेनिफिट्स को वह एंजॉय कर सकते हैं, कई सारे बेनिफिट्स। ऐसे छात्र छात्राएं जिनके पास, जिन्होंने बैच कोर्स को सिर्फ परचेज किया हुआ था, अगर आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यूटी में बनाए रखना चाहते हैं तो हम आपके लिए तैयार हैं, हम समर्पित हैं, अनअकैडमी आपके हित में कार्य करने के लिए तैयार है, और कई सारे एडवांटेज जो है, कई सारे बेनिफिट्स जो है वह लेकर आया है। तो इन एडवांटेज का, इन बेनिफिट्स का लाभ उठाएं, इस राफेल कोड का इस्तेमाल करें KD496 और जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी प्रोफाइल को आप विजिट कर सकते हैं, कुलदीप दुबे, आप स्पेशल सेशंस को जाकर विजिट कर सकते हैं, आप यूट्यूब पर मेरे साथ लगातार कनेक्ट कर सकते हैं, यूट्यूब के BPSC चैनल पर आप मेरे प्ले लिस्ट में जाकर मेरी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं, यह मेरे सब्जेक्ट्स हैं जिन पर आप लगातार कनेक्ट कर सकते हैं, हिस्ट्री पर, पॉलिटी पर, सोशियोलॉजी पर, इकोनॉमिक्स पर, करेंट अफेयर पर। थैंक यू टू एवरीवन, गुड नाइट टू एवरीवन, प्लीज टेक केयर, ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, थैंक यू, गुड नाइट टू एवरीवन, प्लीज टेक केयर। ओके।